ये गाड़ी होंडा एक्सेंट है, मिसिंग बंद नहीं हो रहा। मिसिंग चेक कर रहे फिर भी नहीं बंद हो रहा मिसिंग। इंजेक्टर कॉयल वगैरह सब कुछ अच्छा है। एसी रनिंग में है, अभी लोड पे है गाड़ी। ये भी सही है, ये भी सही है। ये भी सही है, इंजेक्टर भी सही है। अभी एसी लोड पे है, गाड़ी लोड पे है। कहीं इनटेक मैनिफोल्ड से हवा ले रहा है इसलिए। एसी चल रहा है ऑलरेडी, लोड में है गाड़ी। बहुत सारा मिसिंग हो रहा है गाड़ी। इंजेक्टर भी काम कर रहे हैं और कॉयल भी काम कर रहे हैं। का एक्स्ट्रा हवा ले रहा है इनटेक मैनिफोल्ड से, इसलिए मिसिंग हो रही गाड़ी। इधर से साउंड आ रहा हवा का, इनटेक का। चेक करेंगे अभी हम, ठीक है। शमी कहीं से इनटेक हवा ले रहा है, कहीं से इनटेक मैनिफोल्ड से हवा ले रहा है। इंजेक्टर सही है, पूरा कॉयल वगैरह सही है। गाड़ी बंद कर, कहीं से हवा ले रहा, ऊपर उठा के देखना पड़ेगा। इनटेक मैनिफोल्ड से हवा ले रहा कहीं से। पहले एसी बंद कर दे। काफ़ी देर के बाद में हमने फाइंड आउट किया मिसफायर का। ये कैनिस्टर से लीकेज है एयर, ये कैनिस्टर लीकेज है, यानी कैनिस्टर फट चुका है। काफ़ी 2-3 घंटे के बाद फाइंड आउट किया हमने। देखिए आवाज़ साइलेंसर का बुड़ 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 कर रहा और साइलेंसर हिल रहा। किससे थे? किस चेक पाइप है?